ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਰੇਡੀਓ ਵਾਈ ਐਫਐਮ 91.9 ਤੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੋ ਰੇਡੀਓ ਵਾਈ ਦੇ ਨਾਲ। ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਪਾਂਸਰ ਸੰਬੰਧੀ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰ 416-475-5000 ਤੇ ਕਾਲ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ ਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਫਾਲੋ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫੇਸਬੁੱਕ ਤੇ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ, ਯੂਟਿਊਬ ਤੇ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ, ਟਵਿੱਟਰ ਤੇ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਗਰੁੱਪ ਤੇ ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਆਪਾਂ ਵਾਈ ਮੀਡੀਆ ਅੰਡਰਸਕੋਰ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਆ। ਨਿਊਜ਼ ਅਪਡੇਟਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਆਪਾਂ ਦਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਅਪਡੇਟਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਸ ਵੈਨਸਡੇ ਨੂੰ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਰਹਿੰਦਾ, ਪੀ ਕੇ ਸਬਰਵਾਲ ਜੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤੇ ਹੀ ਇਜ਼ ਬੈਕ ਫਰੋਮ ਵਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਸਵਾਲ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਰੀਅਲ ਇਸਟੇਟ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਅਪਡੇਟ ਲਵਾਂਗੇ। ਵੈਲਕਮ ਵੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੂੰਗੀ, ਬਟ ਮੈਂ ਨੰਬਰ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪੀ ਕੇ ਸਬਰਵਾਲ ਜੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਬੁੱਕ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਟ 647-299-4757 ਤੇ, ਜਾਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਡਾਇਲ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਐਟ 905-226-9109। ਵੈਲਕਮ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਕਰ ਲਵਾਂ ਪੀ ਕੇ ਜੀ ਦਾ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦਾ ਸ਼ੋ ਪੀ ਕੇ ਜੀ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ। ਅਮਨ ਅਮਨ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹੈ ਰਾਈਟ? ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ। ਅਮਨ ਜੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੈਰੀ ਮਚ, ਨਾਈਸ ਟਾਕਿੰਗ ਟੂ ਯੂ। ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੀ ਸ਼ੁਡ ਗਿਵ ਅਵਰ ਸਟੂਡੀਓ ਨੰਬਰ ਵਨ ਮੋਰ ਟਾਈਮ ਸੋ ਦੈਟ ਇਫ ਦੇ ਹੈਵ ਐਨੀ ਥਿੰਗ ਟੂ ਆਸਕ ਦੇ ਕੈਨ ਕਾਲ ਅਸ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਟਾਈਮ ਜਦ ਸਾਡੇ ਜਾਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਾਲ ਆਉਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਆਈ ਵੁੱਡ ਸਟਰੋਂਗਲੀ ਰਿਕਮੈਂਡ ਟੂ ਗਿਵ ਯੂਅਰ ਆਫਿਸ ਯੂਅਰ ਸਟੂਡੀਓ ਨੰਬਰ ਵਨ ਮੋਰ ਟਾਈਮ ਪਲੀਜ਼। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਮੈਂ ਸਟੂਡੀਓ ਦਾ ਨੰਬਰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਅਨਾਊਂਸ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਪੀ ਕੇ ਜੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਰੀਅਲ ਇਸਟੇਟ ਸੰਬੰਧੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਸਟੂਡੀਓ ਨੰਬਰ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 905-226-9109 905-226-9109। ਜੀ ਪੀ ਕੇ ਜੀ thank you very much aman and you are asking about any update. I was on vacation for 90 days but I was in touch with our real estate scenario in canada te main meri aadat hai ki main 2-4 ghante roz raati soon to pehle I just google and I just search about some news about real estate only because my passion is real estate. What I noticed about those when I check those news and also when I check my files of my realtors when they do deals, that market ke andar current aa chuki hai is waqt aur halchal shuru ho chuki hai. Ek to logon ke dimag mein is waqt aaya siga ki let me do it in hindi because a lot of our listeners are in hindi, to ek to market ke andar thoda current aa chuka hai is waqt kyunki buyers ko bhi is kisam ka last week vishwas ho chuka tha ki ye last jump hai interest rate ka, uske baad jump nahi aayega, to wo uski wajah se bhi halchal jo hai kyunki 8 tarikh ko jo interest rate ruk gaya tha इन्होंने होल्ड किया था ना कि बढ़ाया था, तो उससे थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा है. कंज्यूमर कॉन्फिडेंस भी थोड़ा ज्यादा हो चुका है, बढ़ चुका है, दैट इज अ गुड साइन. लेकिन उसके बाद जब फेड ने इंटरेस्ट बढ़ा के, जब पावल साहब ने फेड्स के जो चेयर है उन्होंने कहा कि दे विल गो हेड विद मोर हाइक्स, तो उससे थोड़ा सा डर बैठ गया था. लेकिन जब सिलिकॉन वैली बैंक जब गिरा, जब वो फेल हुआ, तो उसके बाद हलचल मच गई और एक डर का माहौल बन गया. उसके बाद पावल साहब की भी जो फेड के चेयर हैं उनकी भी भाषा या उनका कहने का अंदाज नरम हो गया और उनका टोन बदल गई. और इसी प्रकार हमारे बैंक ऑफ कनाडा के गवर्नर ने पहले कह दिया था कि वी विल ट्राई अवर बेस्ट टू गो अवर ओन वे नॉट टू फॉलो द पाथ ऑफ फेड्स, तो उन्होंने तो कॉन्फिडेंस दे दिया था इस बात का. उस बैंक के गिरने के बाद ये कॉन्फिडेंस मेरे को लगता है ये और भी ज्यादा स्ट्रांग होता जा रहा है. तो मेरे को लगता है कि इस वक्त अब और इंटरेस्ट रेट बढ़ने की भी नहीं, अनलेस कोई और ड्रास्टिक काम ना हो जाए. आपको याद होगा जब फेड ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया था तो लूनी एक हफ्ते के लिए बहुत जबरदस्त झटके में डॉलर गिर चुका था, नीचे आ गया था, तो लोएस्ट लेवल में आ चुका था सिंस अक्टूबर. तो वो उसके बाद सेटल थोड़ा सा हुआ, पूरा फिर भी नहीं हो सका. यस, ये बात ठीक है कि जब यूएस फेड में जब इंटरेस्ट रेट बढ़ता है और हम नहीं बढ़ाते तो हमारे डॉलर के ऊपर असर उसका नेगेटिव पड़ जाता है, तो जिसकी वजह से यहाँ पर भी हमको करना पड़ जाता है. लेकिन हमारे गवर्नर साहब का यह कहना है कि उनके पास और भी बहुत रूम है एक डिफरेंट तरीके से चलने के लिए, एंड दे डोंट हैव टू नेसेसरी फॉलो द फेड्स पाथ. ये कुछ कारण थे जिसकी वजह से हमने महसूस किया कि रियल स्टेट के अंदर बायर्स आर देयर आउट इन द मार्केट. इस वक्त बायर्स को अप्रूवल की ज्यादा जरूरत है बजाय इसके कि घर महंगा या ना मिलना. आपने ये भी आपको बताना चाहूंगा कि जनवरी से फरवरी के अंदर 13% सेल के अंदर जंप आया है, विच इज ऑल्सो वेरी गुड साइन. मेरा मानना है ये अमन की ये मार्केट आगे, क्योंकि अभी ये समर आ रहा है, अभी समर हॉलीडेज जो स्कूल के जो होते हैं छुट्टियां, उसके बाद ये मार्च सीजन होता है, मार्च ब्रेक,
जहां से मार्केट ऊपर की तरफ जानी शुरू होती है, बिल्कुल ट्रू टू इज करेक्टरिस्टिक, ये बिल्कुल मार्केट गर्म होती नजर आ रही है मेरे को और हलचल मार्केट में बहुत ज्यादा नजर आ रही है। मुझे लगता है कि ये समर जो है स्ट्रांग जाएगा और इंटरेस्ट रेट अगर अगली दो मीटिंग्स में अप्रैल और मई के एंड में अगर ना बढ़ा तो मुझे यहाँ तक उम्मीद है कि अगस्त सितंबर में इंटरेस्ट रेट नीचे भी जा सकता है। जी बिल्कुल, आपका डिस्कशन भी आगे कंटिन्यू रखेंगे। मैं स्टूडियो का नंबर दोबारा फिर अनाउंस कर देनी है, 9052269109 ते तुसी कॉल कर सकते हो जरूर, अगर पीके जी तो तुसी कोई भी सवाल पूछना चाहते हो रियल एस्टेट संबंधी। ते पीके जी मैं थोड़े तो भी जरूर पूछना चाहूंगी, जिस तरह तुसी दस रहे सीगे कि इंटरेस्ट रेट्स जो अमेरिका दे विच वधिया हैगा ते कैनेडा दे विच जो हैगा पॉज, मतलब लास्ट टाइम जी बिल्कुल इंटरेस्ट रेट अपना नहीं वधिया सीगा, इट वॉज द सेम, तो थानू की लगता है कि फ्यूचर दे विच की होएगा अगर तुसी इस चीज बारे थोड़ी होर नॉलेज दो ते? मैनू ए लगता हैगा कि जिस तरह उन्होंने कहा कि फेड दी टोन भी थोड़ी बदल चुकी है ते ओदा बेनिफिट रियल स्टेट नू जरूर जरूर जाएगा। बेंजामिन ताल जिहड़े सीआईबीसी दे डिप्टी चीफ इकोनॉमिस्ट ने, उन्हां दा भी एक कहना है कि नो फर्दर एक्शन ऑन द रेट हाई इज रिक्वायर्ड। उन्होंने बिल्कुल यह कहा कि इस वक्त लोड़ नहीं है कि देर इज एनफ रूम टू मेक द चॉइस, ते इस करके मेरा ख्याल है कि जब तक अति ना हो जाए तब तक मैनू लगता है कि इंटरेस्ट रेट नहीं वधाणगे। जिहड़ा उन्हें अप्रैल के अंदर इन्होंने डिसीजन लेना है वो आई एम श्योर कि आज तक हालात ऐसे नजर आ रहे हैं कि शायद वो इंटरेस्ट नहीं बढ़ेगा। और अगर उन्होंने चॉइस दी जाए कि भाई तुसी नॉट टू कंटिन्यू टू रेज यू विल रेज दे कहेंगे जी ओवर शूट कितना ना हो जाए, इस करके असं ना ही बतावे ज्यादा चंगा वो, बल्कि फॉर जो कहते ना इमीजिएट शॉर्ट टर्म वास्ते, तो मेरा ख्याल है कि यही ऑप्शन अपनाएंगे। और दूजी गल जिस तरह जॉब मार्केट के अंदर भी तुम्हें पता 22,000 जॉब्स बनिया ने फरवरी के अंदर, गोइंग वेल, थोड़ी इंप्रूवमेंट है, इन्फ्लेशन भी 600 थले आ गया। आई थिंक दे विल बी इग्नोरिंग द फेड्स व्हाट दे आर डूइंग एंड दैट इज अ गुड न्यूज। उत्तों है बैंक सिलिकॉन वैली बैंक का फेल होना एंड जो भी फेड्स वाले आगे बैठे हुए थे इंटरेस्ट का सारा मुझे लगता है अबेंडन करने पड़ेंगे उन्होंने फॉर द टाइम बीइंग। वी आर आई थिंक ऑन ए पॉजिटिव नोट। जी बिल्कुल, एंड जिस तरह थोनू एक गल का भी पता है कि शॉर्टेज काफी ज्यादा हैगी है हाउसेस दी, ता उस बारे तुसी की कहना चाहोगे? जरा प्राइस थले नहीं आ रहे हैं शॉर्टेज करके इतने नहीं आ रहे हैं, जी शॉर्टेज हैगी है पूरी होंगी नजर भी नहीं आ रही। रीजन ये है कि इमिग्रेंट को छोड़ो एक और बात करता हूँ, स्टैट्स कैनेडा, मैंने पिछले शो में भी कहा था, उन्होंने ये कहा है कि कैनेडा विल हैव 1.45 मिलियन न्यू होम बायर्स बाई 2025। 1.45 मिलियन, क्या इतने घर बन सकेंगे कनाडा के अंदर? सवाल ही नहीं उठता। इसके 1/4 भी बन जाए तो बहुत बड़ी बात है। जो ये नए रूल्स लेके आए हैं जोनिंग के, ये वो लेके आ रहे हैं, इसको अभी तो लागू ही करना है इन्होंने, और वो करते करते इसको 5-7 साल लग जाने हैं। और अगर ये लागू हो भी जाते हैं जोनिंग के ऊपर, इंक्लूसिवली एक्सक्लूसिव यूनिट्स वगैरह और ग्रीन बेल्ट वगैरह और ब्ला ब्ला ब्ला, मीडियम डेंसिटी होम और मिड राइज बिल्डिंग्स वगैरह, ये सारा भी लेके भी आते हैं तो कितने बना लेंगे? इन्होंने का अंदाजा ये है कि 3 लाख से लेकर 4 लाख यूनिट एक साल के अंदर। ये तो होगी बात जो न्यू होम बायर्स हैं, लेकिन जो इमिग्रेंट्स हैं जो खरीदेंगे नहीं लेकिन किराए पे जाएंगे, उनके लिए घर कहाँ से आने हैं? उनके लिए तो कोई ना कोई घर खरीदेगा ना इन्वेस्टर, अगर वो नहीं खरीद पाएंगे तो इन्वेस्टर तो खरीदेगा, तो वो भी तो बाइंग है। तो मेरा मतलब कहने का ये है कि शॉर्टेज तो रहनी ही रहनी है जब तक ये ड्रास्टिक स्टेप नहीं लेते और घर बनाने के लिए, और ये शॉर्टेज जो है ये घर की प्राइस को गिरने नहीं देगी। सिंपल सी बात है, ये प्राइस गिरने नहीं देगी। और जो स्टैट्स कैनेडा ने दिया, देखो उसके अंदर जो बड़ी इंटरेस्टिंग बात जो मुझे लगी, उन्होंने कहा कि जो ये 1.4 मिलियन न्यू इमिग्रेंट्स वगैरह और बायर्स वगैरह आएंगे बाय द ईयर 2025, इसमें मेजोरिटी एशियन, जिसमें इंडियन एंड चाइनीज इमिग्रेशन का बहुत बड़ा रोल होगा, और जिनका पहला स्टेप ये होता है कि घर खरीदना। देखो सीरिया की जो रिपोर्ट अभी आई, एवरेज होम प्राइस जो जनवरी में 2023 में था 6,12,000 था, जो कि 10 टाइम्स था मोर देन द मेड इन हाउस होल्ड इनकम आफ्टर टैक्सेस। आम आदमी घर नहीं ले पा रहा बिकॉज ऑफ अप्रूवल, उनको लोन मिल जाए तो सारे लेने को तैयार है, 5% 6% इंटरेस्ट देने को तैयार है। अगर वो उनको लोन कहें जी हम लोन मिल जाए तो भी नहीं लेंगे, तो ये सिनेरियो कहां से आया? हमारे पास रोज लोग ऐसे आते हैं, कहते हैं हमें बिल इंटरेस्ट से दिलवा दो, 1% फालतू इंटरेस्ट दे देंगे। दैट मीन्स अप्रूवल इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम। 5.25 जो टेस्ट का जो रेट था, 2% व्हाट यू आर गेटिंग, ये ऊपर निकल गया। यानी कि आपको अगर मान लीजिए
5% के ऊपर आपको आज इंटरेस्ट रेट मिल रहा है तो आपकी अप्रूवल 7% में होनी पड़ेगी, 5.5 + 2, 7, तो दैट मीन्स 7% की अप्रूवल और 5% इंटरेस्ट रेट लेने को लोग तैयार हैं, लेकिन मिले तब ना। इस वक्त जो है शॉर्टेज, मुझे नहीं लगता कि बहुत जल्दी दूर होने वाली है। ये शॉर्टेज ही है जो कि घरों की प्राइस को रोक के ऊपर उठा के रखेगी। देखो मैं एक छोटी सी बातों में याद आ गई मेरे को, अभी ये यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया के दो प्रोफेसर ने भी अपनी एक स्टेटमेंट में कहा कि वैंकूवर मस्ट कन्वर्ट 20 बिलियन वर्थ ऑफ सिटी ओन्ड लैंड टू मेक हाउसेस, अगर हाउसेस की प्रॉब्लम दूर करनी है तो, इंक्लूडिंग गोल्फ कोर्स एंड पार्क वगैरह वगैरह। तो ये देखो इस वक्त अमन प्रॉब्लम पता क्या है, किसी भूखे से पूछो 2 + 2, वो कहेगा 4 रोटी, उसके मुंह से रोटी निकलेगी क्योंकि भूख है, उसको भूख लगी हुई है। हम यहाँ पर बात कर रहे हैं पार्क की, ग्रीन बेल्ट की, रिवाइन की, अरे लोगों को रहने के लिए घर नहीं है, खाने के लिए रोटी नहीं है, आप यहाँ पर पार्कों की और जिसे कहते हैं ग्रीन बेल्ट की बातें करे जा रहे हो। आप इंडिया से हो अमन, राइट? एम आई राइट? अब आप देखो इंडिया में पिछले कई सालों से क्या चल रहा है, उन्होंने अपने घरों के ऊपर 3-3 स्टोरी 3-3 फ्लोर बना के बेचने के लिए अलाउ कर दिया। घरों की समस्या बहुत हद तक सॉल्व हुई वहां पर। मेन फ्लोर के ऊपर उन्होंने कहा जी आप पार्किंग बनाएंगे और अपने बंगले के ऊपर या घर के ऊपर 3 फ्लोर तक और आप बनाकर बेच सकते हो, वहां पर कर सकते हैं। पार्क के साथ 4-4 मंजिल क्यों नहीं बना सकते? एक्सक्लूसिवली जो जोनिंग लॉस थे जिसके अंदर की आप डिटैच घर को डिटैच घर में ही कन्वर्ट कर सकते हो, दैट वॉज रॉन्ग। उसके 2 फायदे होंगे, एक उन्होंने कहा कि इंक्लूजन ही कर दो कि ओके एक डिटैच कर उसकी लैंड अगर आपको लैंड अगर अप्रूव होती है इतनी बड़ी है तो उसकी जगह आप 2 घर बना सकते हो, मिड राइज 4-5 फ्लोर तक भी आप उसके ऊपर बिल्डिंग बना सकते हो जिसके अंदर किसी को स्टे लेने का हक नहीं होगा। उसके साथ पार्क भी चल सकते हैं, उसके साथ ग्रीन बेल्ट भी चल सकती है। ग्रीन बेल्ट अगर आप क्लोज की ग्रीन बेल्ट की बात कर रहे हो, 30-20 किलोमीटर दूर चले जाओ, वहां सारी ग्रीन बेल्ट ही ग्रीन बेल्ट है, उसको यूज कर लो। पूरा मत यूज, 10% भी अगर ग्रीन बेल्ट यूज कर लें हाउसिंग समस्या दूर हो सकती है, क्यों ना करें, करेंगे। और इसके लिए लेकिन एक्शन जल्दी लेने की जरूरत है। जी बिल्कुल पीके जी, अगर तुसी कोई होर इन्फॉर्मेशन अपने लिसनर्स दे नाल शेयर करना चाहते हो तो रियल एस्टेट संबंधी वो भी जरूर कर दो। नंबर मैं स्टूडियो तो दोबारा फिर रिपीट कर देनी है, अगर थोड़े कोई भी क्वेश्चंस ने रियल एस्टेट संबंधी कॉल कर सकते हो स्टूडियो नंबर ते 905-226-9109 ते। जी जी अमन, तो ये जो बातें सारी मैं हमेशा कहता हूँ, मेरे कुछ आर्टिकल्स भी हैं, मैंने हमेशा कहा है कि नेवर एवर वेट टू बाय रियल एस्टेट, बाय रियल एस्टेट एंड वेट। हम लोग इंतजार करते रहते हैं मार्केट गिरेगी मार्केट गिरेगी, शेख चिल्ली वाली बात नहीं होती कि सिर पे टोकरी रखी अंडे, एक अंडे से मुर्गी निकलेगी, मुर्गी फिर 10 अंडे देगी, निकलेंगी फिर 10 के 10 100 हो जाएंगे, वो बेचारा टोकरी से मिलकर घूमता रहा, ठोडा लगा गिर गया, सारे अंडे टूट गए। तो वो वाली बात हो गई कि जिसे कहते हैं आप सोचते मत रह जाइए मार्केट गिरेगी, सपना देखना बंद करिए, बाय रियल एस्टेट एंड वेट। जी जी बिल्कुल पीके जी, अपने नाल एक कॉलर भी जुड़ चुके ने, उन्हां नाल भी गलबात करदे आं। मैनू लगदा उन्हां दी लाइन डिस्कनेक्ट हो गई है, तां अगर वो सुन रहे ने तां प्लीज तुसी दोबारा कॉल कर सकदे हो 905-226-9109 ते। जी जी, तो इसीलिए इफ यू कैन अफोर्ड एंड इफ यू आर अप्रूव्ड इवन फॉर द स्मॉलर हाउस, डोंट हेजिटेट। बड़ा सीधा इंसान नहीं बनता, देखो सिंपल सी बात है कि आप कहते हैं जी बड़े घर में जाके खुशी आएगी, एक सिंपल सी कहावत है, पैसा जो है वो अच्छी लिविंग तो कर सकता है आपकी, पर अच्छी लाइफ नहीं कर, जरूरी नहीं है कि अच्छी लाइफ भी कर देगा। पैसे से अच्छी लिविंग तो हो सकती है पर अच्छी लाइफ होनी जरूरी नहीं है। एंड आई प्रेफर गुड लाइफ, एक गुड लाइफ मतलब एक कमरे का घर, आप किसी से कंपेयर करो किसी का 5 कमरे का घर है, मान सकता हूँ 5 कमरे के घर वाले के पास अच्छी लिविंग होगी, एक बढ़िया सी कार भी होगी, 1 कमरे का घर वाला छोटी सी कार लेके बैठा होगा और 1 कमरे में एक घर घर से चला रहा है, लिविंग चाहे उसकी 5 बेडरूम वाले से कम होगी पर नॉट नेसेसरली कि उसकी लाइफ भी उससे कम होगी। लाइफ हो सकता है 5 बेडरूम वाले से ज्यादा अच्छी हो, ज्यादा खुशहाल हो, कम कर्जे हो, फैमिली जुट हो। मैंने देखा है बड़े बड़े मैंशन के अंदर बेटी को या बेटे को इंटरकॉम से देखना होता है, कितने बैठी है, कितने हैगी, कार हैगी कि नहीं हैगी, नौकर से पूछते हैं कि बच्चा घर में आया कि नहीं आया, वो क्या लाइफ है मुझे बताइए आप। 1 कमरा 2 कमरे के अंदर फैमिली जुट है, परिवार को पता है, वो अच्छी लाइफ है। लिविंग चाहे इतनी अच्छी स्टैंडर्ड ना हो जैसे कि उन बड़ों का है पर वो भी लिविंग किस बात की लिविंग। सो आई ऑलवेज ऑलवेज ऑलवेज, बड़ा दिखावा बड़ी बातें बड़ा पैसा आपकी लिविंग को तो अच्छा कर सकता है पर
but not necessarily aapki life. So start with anything smaller. Aur ek jut hoke parivar ka chaliye, ye choti cheez hi bahut badi cheez bana degi. मैं आपको और छोड़िए, मैं छोटा सा एग्जांपल अपनी सिस्टर का ही देता हूँ, बहन का. मेरी सगी बड़ी बहन, छोटी सी लाइफ से उसने जिंदगी शुरू की. दो कमरे के बेडरूम से चलती थी और वो हमेशा हमें कहती थी कि प्रवेश, मेरे को बड़ा मजा आता है, एक मेरी बेटी है और एक मेरा बेटा है और उनको पढ़ाना लिखाना, इसी काम में हम लोग लगे हुए हैं. आपको सुन के हैरानगी होगी, हमारे पूरे खानदान में उसका बेटा इज वन ऑफ द रिचेस्ट, न्यूज में हर जगह है. एक्यूमेन आप गूगल कर लीजिए, एक्यूमेन के नाम से उनकी कंपनीज है, मोर देन 100 कंपनीज उनके बिजनेसेस है. एक छोटी सी घर गृहस्थी से चलने वाले का बच्चा एक साथ रहकर, दो कमरों में रहकर, माँ बाप के साथ जुड़ा हुआ, डाइनिंग टेबल में बैठना, डिनर करना, ब्रेकफास्ट करना, जो साथ परिवार चलता है ना, वही सुखी रहता है. तो अच्छी लाइफ ज्यादा जरूरी है बजाय अच्छी लिविंग के. तो ये सोच, ये जब मन से बयान निकाल दोगे कि मुझे बड़ा घर चाहिए, उसमें किचन ऐसा चाहिए, उसमें बेडरूम इतने चाहिए, उसमें मेरे को ये दिखावा करना है, वो दिखावा करना है, ये सब करते रह जाओगे और बच्चे हाथ से निकल जाएंगे. बजाय इसके कि अपनी जायदाद, अपने बच्चे अपने साथ रखो, छोटा सा घर ले सकते हो वही लो, क्योंकि कल को हो सकता है ये भी ना ले पाओ, उसमें चलो. तो खैर, बातों बातों में मैं बात कर गया, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि मेरी सलाह है कि अगर आप छोटे छोटा भी घर ले सकते हो, गो फॉर इट, वो घर आपको घर बना के दे देगा. नहीं तो आप मकान के चक्कर में रह जाओगे और मकान वो सिर्फ ईंट गारा गर्दा उसमें उसके अंदर फैला हुआ है और कुछ भी नहीं है, घर घर ही होगा. जी बिल्कुल पीके जी, तुसी अपना नंबर एक बार सारे नाल प्लीज शेयर कर दो. मैं जाने से पहले एक दो बात और करना चाहूंगा कि मेरा नंबर पहले नोट कर लीजिए, 647-299-4757. आई रिपीट, 647-299-4757. और मेरा ईमेल एड्रेस, यू कैन ऑल्सो वेबसाइट बताए तो मैं आपको, मेरी वेबसाइट है teamsabharwal.com, उससे भी आप जाके मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, teamsabharwal.com, या मुझे टेक्स्ट मैसेज डाल सकते हो फॉर एनी मीटिंग, नो ऑब्लिगेशन, 647-299-4757. इफ यू वांट टू मीट मी, नो ऑब्लिगेशन, किसी किस्म के हम चार्जेज नहीं लेते, ना हम आपको बाद में कॉल करते हैं. अगर आपने किसी किस्म की मुलाकात करके हमसे सलाह लेनी है, आप टेक्स्ट मैसेज डाल के हमसे स्केड्यूल कर सकते हैं अपनी मीटिंग. प्लस Within a week, we are doing a open house, जिसके अंदर हम showcase करेंगे some of the nicest projects, जिसमें low rise, high rise, semi-detached, detached, town homes, even condominium apartments, pre-construction, some हम showcase करेंगे best of the best, with best incentives from the builder. उसके लिए भी आपके यहाँ पर ad वगैरह सारी आएंगी, and I'll be also available with my team in my office. And also, we are also hiring agents, if you are interested to join our team and our news and realty experts, under my guidance, mentorship, and also we do three type of trainings in our office. One is social media and marketing. One is web forms वगैरह के ऊपर, और एक होती है मेरा practical तजरबा, हम share करते हैं. Plus we introduce you guys to the builders, आपसे पर्सनल की मुलाकात करा के, आपकी इंट्रोडक्शन करा के, उनसे मुलाकात करवा के आपके रिलेशन बनवाते हैं उनका, ताकि आप डायरेक्ट उनके लिंक में आके अपनी मार्केटिंग या अपने क्लाइंट्स को अपनी प्रॉपर्टीज बेच सके. सो थैंक यू वेरी मच अमन, एंड विल बी टचिंग बेस अगेन नेक्स्ट वीक. एंड माय नंबर आई विल रिपीट अगेन, 647-299-4757. थैंक यू जी. थैंक यू सो मच पीके जी फॉर जॉइनिंग अस ऑन रेडियो. बाय. थैंक यू सो मच.